name is Mahika. My name is Meenakshi. और आज हम करने जा रहे हैं making slime with my sister. Okay. So आज बनाने वाले हैं glittery slime. So glittery slime बनाने के लिए हमें चाहिए पानी, colors, glitters, borax, powder and glue. So let's start making slime. इसमें टाइम लगेगा. So यहाँ हमारे पास है 5 मिलीलीटर ग्लू. ओके. स्टॉप. Oh, it's going inside. Okay, so हमारे कलर चली गई है. Like it's time for mixing. Mix it. तो ये हमारा ग्लू सॉल्यूशन बन चुका है. अब हम इसको करने के लिए सेट करके चलेंगे. तब तक हम बनाते हैं हमारा बोरेक्स सॉल्यूशन. तो बोरेक्स सॉल्यूशन के लिए हमें चाहिए 40 मिलीलीटर पानी. अब हम इसमें बोरेक्स मिक्स करेंगे, बोरेक्स पाउडर. सो हमें अच्छे से नाप के डालना है. सो अब हम इसे पानी में मिक्स कर देते हैं. सही से सो ये हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है. अब हमें हमारे ग्लू सॉल्यूशन में ग्लिटर मिक्स करना है. ओके. कौन सा ग्लिटर मिक्स है? रेड है तो फिर रेड कलर. यस. सो अब हम इसके अंदर करने वाले हैं ग्लिटर मिक्स. बस हम बना रहे हैं Glittery slime. दीदी अच्छा लग रहा है. बहुत अच्छा लगेगा. सो ग्लिटर को हम अपनी मर्जी से डाल सकते हैं. आपको कुछ नहीं लगाना है. वो रेड और पिंक का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन दिख रहा है. यस. इट्स रियली नाइस. हाँ. अब इसको मिक्स करना है. यस. वाओ. बहुत अच्छा है सच में. अब आगे क्या करना है? अब बस हमें वेट करना है इस बोरेक्स सॉल्यूशन का एटलीस्ट 10 मिनट. सो हमारी स्लाइम यहाँ पे रेडी है. बोरेक्स सॉल्यूशन भी रेडी है. सो चलो बोरेक्स सॉल्यूशन ऐड करते हैं. अब ये स्लाइम बनने वाली है. आइए हम आपको थोड़ा सा पास. सो हम इसके अंदर डाल रहे हैं बोरेक्स सॉल्यूशन और साथ नाइस. हम इसको थोड़ा सा हाथ से मिक्स करते हैं. गाइस ये है हमारी स्लाइम. ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेचेबल है. वाओ. और इसके अंदर ग्लिटर भी है. सो ये थी हमारा आज की वीडियो. यस. होप आपको पसंद आई हो. And thanks for